व्हाट्सअप का तो हमारे आज मिलेगा एक और बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट जो कि है BCAA, जो आप जिम के टाइम या वर्कआउट के टाइम यूज़ करते हैं ताकि आप थके ना, आपकी बॉडी ना थके, आपकी बॉडी को जैसे ढीलापन होता महसूस होता है, आपका मसल पंप ही रहे, इसलिए BCAA का यूज़ किया जाता है। बहुत ज़्यादा डिटेल्स मैं बताना नहीं चाहूँगा, मेरे को भी थोड़ी कम मालूम है, पर मेन जो इसका पर्पस यही होता है। बाकी आप गूगल कर सकते हैं अगर आपको नहीं मालूम हो। जिन लोगों को पता है BCAA क्या होती है तो उनको तो ऑलरेडी इसके बारे में बताने की ज़रूरत होगी नहीं। दोस्तों, मैं इससे पहले ये MP का BCAA यूज़ कर रहा था और ये पर्सनली मेरे को बिल्कुल भी इससे इफेक्ट नहीं हुआ। फिर मैंने इससे भी पहले एक यूज़ किया था, ये है नेचर्स कंपनी का। मैंने इसकी वीडियो बनाई थी, मेरे दूसरे चैनल पे है। अब ये काफ़ी इफ़ेक्टिव हुआ, मेरे को काफ़ी इफ़ेक्टिव लगा। और ये पर मैं फिर भी चेंज करना चाहता था क्योंकि मैं देखना चाहता था कि मैं नए नए तरह के मार्केट में कौन कौन से BCAA आ रहे हैं, उनको मैं यूज़ करूं और अपने पे भी इफेक्ट देखूं कि क्या होता है, क्योंकि सबकी बॉडी पे अलग अलग इफेक्ट करते हैं। आपको एक दो लेने पड़ेंगे, आप अपने यहाँ कोच से पूछें। आपको ये नहीं है कि अगर जैसे कि मेरे को ये इफेक्ट कर रहा है तो आपको भी 100% करेगा ही, ऐसा कोई गारंटी की बात नहीं है। दोस्तों, इस बार मैंने मंगाया है मसल XP का BCAA। आइए इसको खोल के देखते हैं। दोस्तों, ये रहा हमारा मसल XP का BCAA एनर्जी। आप अगर इसका पढ़ सकें तो मैं इसका नीचे लिंक भी डाल दूंगा। अमेज़ॉन से मैंने ख़रीदा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये मैंने ख़रीदा है 1650 रुपये का, और ये वाला भी सेम प्राइस का ही था। पर ये इसकी रेटिंग मैंने देखी है, आई थिंक 25-26 लोगों ने खरीदा है इसको, ज़्यादा नहीं खरीदा। पर इसकी 25 में से 25 रेटिंग थी, जैसे मतलब सभी को अच्छा लगा होगा मुझे, आई एम श्योर। और ये मसल XP आजकल थोड़ा ज़्यादा चल रहा है अमेज़ॉन पे स्पॉन्सर्ड। अगर आप सर्च करेंगे BCAA तो सबसे ऊपर इसी कंपनी का नाम आएगा। इसके और भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि अभी मैंने अपनी इस पर भी वीडियो बनाई थी, इसका मैंने प्रोटीन भी मंगाया। ये देखिए, ये भी मसल XP का ही है, इसकी भी रेटिंग बहुत बढ़िया है। पर आज हम बात करेंगे इसके बारे में, BCAA। और ये है हमारा एनर्जी। इसमें खासियत ये है कि इसके अंदर BCAA तो है ही, साथ में इसके अंदर कैफीन का फ़ायदा सब जानती है, जैसे कॉफ़ी के अंदर होता है और जैसे रेड बुल के अंदर भी होता है हमारे, कि हमारी बॉडी अगर ढीली हो रही है या अगर आप कहीं जैसे मैं जिम सो के जाता हूँ, आधा एक घंटा मैं जिम से पहले सोता हूँ, तो तब मेरे को वह ढीलापन महसूस होता है। तो इसलिए मैंने देखा कि इसके अंदर 3-4 मॉडल्स आते हैं इसके। एक के अंदर कैफीन नहीं होता, एक के अंदर ग्लूटामाइन होता है, एक के अंदर एक और चीज़ होती है, अगर मैं सर्च करूँगा तो एक सेकेंड। तो एक के अंदर जैसे हमारा एक के अंदर ग्लूटामाइन भी होता है, इसके अंदर कैफीन है, एक के अंदर कैफीन नहीं होती, सेम ऐसी मॉडल आता है। तो मैंने ये कैफीन वाला चुना है क्योंकि वही बात है कि ताकि आपको आलस ना महसूस हो जिनके अंदर आप जो एक्सरसाइज करते हो ढीले पड़ जाते हैं। क्योंकि मेरे को बहुत साल हो गए, मेरे को भी आज से 10 साल से वो जिम हो गए करते हुए। ऐसा नहीं मेरी बॉडी नहीं है, पर मैं बॉडी बिल्डिंग वो स्टेरॉइड में लेता नहीं हूँ, तो नॉर्मल ठीक ठाक बॉडी के लिए मैं जाता हूँ, पर फिर भी ढीलापन महसूस होता है। तो इसलिए मैंने कैफीन वाला मंगाया। आप भी अपने कोच से या ट्रेनर से, अगर आपको इससे नॉलेज नहीं है तो आप पूछ सकते हैं कि मैं कौन सा वाला लूँ, तो वो आपको ज़्यादा अच्छी तरह बता पाएंगे कि आपकी बॉडी के हिसाब से, आप पतले हैं, आप मोटे हैं, या आप हैवी वेट करते हैं, तो जिसके हिसाब से आपको कौन सा लगता है। तो दोस्तों, ये है हमारा। और हम इसकी पैकिंग देखें तो काफ़ी डिफरेंट पैकिंग है। इसकी पैकिंग देखेंगे तो ये 30 सर्विंग का डब्बा है, और इसके मुकाबले देखेंगे तो ये तो बाप बेटे जैसे लग रहे हैं, पर पैकिंग से फ़र्क नहीं पड़ता। ये है हमारा 28 सर्विंग का, तो मतलब कि आपका 1 महीना चल जाएगा। यूजुअली जो संडे को जिम नहीं जाते और एक आधा ऊपर नीचे हो जाता है, तो आपका 1 महीना आराम से चल जाएगा। डब्बा काफ़ी हैवी है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। अब हम देखेंगे इसके ऊपर सील, और इसकी हम चेक करेंगे एक्सपायरी। ये 2019 जनवरी में बना है और ये 24 महीने के लिए एक्टिव है, तो हो गया 2021 के।
बाकी कुछ इसके ऊपर लेबल नहीं है, तो मैं ओरिजिनल या नकली के बारे में बता नहीं पाऊँगा, शायद इसके अंदर होगा। तो इसको खोल के देखते हैं। पैकिंग के ऊपर भी मसल एक्स बना हुआ है, यूजुअली ट्रांसपेरेंट होती है या ब्लैक कलर की होती है, तो आई थिंक ये जेन्युइन का पार्ट हो सकता है। अगर आपने किसी ने लिया हो या आपको पता हो तो ज़रूर बता सकते हैं कि ओरिजिनल पैकिंग है कि नहीं। साथ में हम खोल के देखेंगे तो एज यूजुअल इसके अंदर भी एक सील है, और इस सील के अंदर है हमारा एक स्क्रैच। अगर मैं इसको स्क्रैच करूँगा तो एक कोड आएगा, ये देखिए। अगर आपको कोड दिखता है तो आप भी चेक कर सकते हैं यहाँ पे अपने उस पर जाके, गूगल पे जाके। मैं इसको ज़रूर चेक करके देखूँगा। आइए इसको करके देखते हैं। ये हम गए गूगल पे, MUSCLEXP। मैंने प्रोटीन खरीदा था, इसके अंदर भी ये टेस्ट किया था और ये भी जेन्युइन निकला था। तो ये आपको पता चल जाता है कि प्रोडक्ट जेन्युइन है कि नहीं। आप खुद तो केमिकली या मेडिकली टेस्ट नहीं कर पाएंगे कि अपने घर में कि इसके अंदर क्या क्या डला हुआ है। तो आप इन्हीं बार कोड और पैकिंग से पता कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारा आ गया ऑथेंटिसिटी डालने के लिए। अब मैं यही डालूंगा, मेरा आप भी सुन लीजिए, NSZ98YLK। अब मैंने इसको सबमिट कर दिया और यहाँ आ गया योर प्रोडक्ट इज 100% जेन्युइन ऑथेंटिकेट। तो अब तो कोई दो राय है ही नहीं कि नकली है या इसमें मिलावट है। पैकिंग और बारकोड भी हमारा स्कैन हो चुका है, और अगर मैं इसको फाड़ूंगा भी तो ये सब फेंक ही देते हैं, तो ये फोर्ज नहीं हो सकता। तो इसको खोल के देखते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ कि पूरी सील खोलूँ, क्योंकि इनके अंदर कोने में कागज फंस जाते हैं। पर ये थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सील बहुत स्ट्रॉन्ग है। दोस्तों मेरी वीडियो ज़रा अटक गई थी, तो मैंने दोबारा से वीडियो शूट करी है। तो इसको हमने खोला है और इसके अंदर देखेंगे तो हमें इसका स्कूप मिलेगा। जैसे कि ये इसका स्कूप है, और स्कूप का सर्विंग है इसके अंदर 14 ग्राम का। 14 ग्राम का हमारा चम्मच है। अगर आपको डालना हो, किसी को नहीं पता होता कितना डालना होता, तो ये चम्मच इतना डालें। कुछ लोग आधा डालते हैं, पौना डालते हैं, तो आपकी सर्विंग कम हो जाएगी, आपको ज़्यादा चलेगा, पर जो उसका इफेक्ट होता है उतना ही होता है। तो आप एक चम्मच उतना ही पूरा भर के डालें, तभी आपको जेन्युइनली जो एक सर्विंग साइज होता है उसको यही कहते हैं। तो साइज इसको पानी मिला के देखते हैं। ये है हमारा ऑरेंज फ्लेवर, और अभी रात के 3 बज रहे हैं और मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं ज़्यादा नहीं डालूंगा, क्योंकि मुझे अभी वर्कआउट नहीं करना और सोना भी है। तो ये मैंने थोड़ा सा लिया है और इसको मैं डालूंगा पानी के अंदर। जैसे कि पानी के अंदर घुसते ही इसका कलर आ गया है ऑरेंज फ्लेवर का। खुशबू भी एकदम जैसे कि फैंटा होती है हमारी, या मरिंडा जो भी होती है, मैंगो सॉरी ऑरेंज जो फ्लेवर्स होते हैं, एकदम वैसे ही है। टेस्ट करके देखते हैं इसका। देखिए ऑरेंज एकदम कलर, टेस्ट भी एकदम बढ़िया है। नॉर्मली जैसे खट्टे फ्लेवर होते हैं गले में लगते हैं, मेरे को भी 1-2 फ्लेवर्स लगे हैं किसी और ब्रांड के। लेमन लिया था मैंने, वो एकदम गले में लग जाता था, ठंडे पानी में लो तो आपका गला ही खराब हो जाता था। और इसमें मुझे भी अभी तक दिक्कत लगी नहीं। फिर भी मैं एक बार यूज़ करके एक और वीडियो बनाऊंगा कि ये कैसा है। और मेरे हिसाब से तो टेस्ट तो बहुत बढ़िया है, पैकिंग भी हमारी ओरिजिनल जेन्युइन है, और कुछ चाहिए नहीं होता। इसकी MRP वैसे है 2150 रुपये। ये डिस्काउंट पे था, और नॉर्मली प्रोटीन्स या जिम के सप्लीमेंट्स पे डिस्काउंट तो होता ही है। तो दोस्तों अगर आपको ये लेना हो तो मैं इसके नीचे लिंक डाल दूंगा अमेज़ॉन का, इससे मैंने ख़रीदा है।
इसमें खास बात मुझे ये लगी कि इसमें कैफ़ीन है। अगर आपको हाइपरटेंशन हो या आपकी बॉडी हाइपर हो जाती हो तो आप कैफ़ीन वाला ना लीजिए, दूसरा बिना कैफ़ीन का भी आता है। प्राइस में कुछ फ़र्क नहीं है, तो ये मत देखिए कि इसमें कुछ ज़्यादा है तो इसलिए मैं ये ख़रीद लूँ। आपको अगर नॉलेज है तो आप खुद पता कर सकते हैं या अपने ट्रेनर से पूछ लीजिए कि आपको कौन सा आपके लिए ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये था हमारा मसल एक्सपी का एनर्जी BCAA विद कैफ़ीन। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरा एक और पहले चैनल था जो कि वो गेमिंग के लिए मैंने बना दिया है, जिसमें गेम्स खेलता हूँ। अब मेरा ये नया चैनल है जिसमें खाली अनबॉक्सिंग या कुछ नई चीज़ अगर हो दुनिया में तो उसमें मैं इसके अंदर यही सब करूँगा, वरना मिक्स हो जाता है। तो अगर आपको भी गेमिंग में आपको इंटरेस्ट हो तो मैं नीचे चैनल का लिंक डाल दूँगा, आप वो भी लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसको तो ज़रूर कीजिएगा प्लीज़। थैंक यू, ताकि मैं और वीडियो बना पाऊँ और आपके लिए नई नई चीज़ें ला पाऊँ।